डीटीएच एंड टीवी इन्फो में आप सभी का स्वागत है। अगर आप हमारा पहली बार यूट्यूब चैनल देख रहे हो तो प्लीज़ आप सब्सक्रिप्शन ज़रूर करें, वो घंटी पे क्लिक ज़रूर करें ताकि नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक आए। आज हमारे पास में कलर टीवी है, चाइना किट है। इसमें सेट के अंदर रास्टर नहीं आ रहा है, पावर सप्लाई ओके है, स्टैंड बाई ऑन भी हो रही है, लेकिन इसका रास्टर नहीं आ रहा है। आज इसकी जानकारी लेंगे ताकि समस्या क्या है। इसमें सप्लाई इनपुट आ रही है और यहाँ आउटपुट भी आ रहा है, ये भी आ रहा है। देखो 12 वोल्ट आ रहे हैं, ये 17 वोल्ट आ रहे हैं। ये ईएसटी विभाग के लिए जो 110 आनी चाहिए वो आ रही है 112 वोल्ट, और ये वर्टिकल का 26 वोल्ट आ रहा है। साथ में ये 12 वोल्ट जो ऑपरेटिंग सिस्टम में 5 वोल्ट में ये सब बनते हैं, उसकी सप्लाई आ रही है। और ये साउंड विभाग के लिए आ रही है, इसकी सप्लाई ओके है। आगे का प्रोसेस देखेंगे आखिर में है क्या इसमें। एक बार इसको चालू कर देते हैं। सेट चालू है, नहीं ये सप्लाई नहीं है, 5 वोल्ट ये आ रहा है, ये नहीं बन रही है। ये सप्लाई आ गई, ये 5 वोल्ट है और ये 8 वोल्ट की सप्लाई है। ये स्टैंड बाई की सप्लाई है, स्टैंड बाई भी ओके है, इसका मतलब आ रहा है सप्लाई। तो ये भी आ रहा है तो भी रास्टर नहीं आ रहा है, इसका मतलब कहीं ना कहीं सीआरटी बेस के अंदर प्रॉब्लम है। इसमें हम देखेंगे तो ये कलर की सप्लाई आ रही है, ये ब्लू कलर का ही है। ब्लू ये वापस हीटर की है, ये ग्राउंड है। ये भी सप्लाई ओके है। कई समस्या है, सिर्फ रास्टर नहीं आ रहा है। एक बार इसकी जांच कर लेते हैं। इसकी हीटर की सप्लाई मिसिंग है, यहाँ से रेस्टोरेंट का कोई फॉल्ट है। इसको बाहर निकाल के एक बार चेक कर लेते हैं क्या है। रेस्टोरेंट को एक बार कार्बन हटा के चेक करते हैं इसमें। ये दूसरी रेस्टोरेंट लगा रहा हूँ मैं। ये हीटर की सप्लाई जो सीआरटी बेस में जाती हैं ट्यूब के लिए, ये ख़राब थी। इसकी रेस्टोरेंट की जगह मैं दूसरी रेस्टोरेंट लगा देता हूँ। 1.5 ओम की रेस्टोरेंट है। एक बार सप्लाई देख के इसको चेक कर लेते हैं ताकि पता लगे कि भाई चालू है कि क्या है। हीटर की सप्लाई 4 साढ़े 4 वोल्ट के आसपास आती है, सप्लाई आ रही है। एक बार बेस के ऊपर आ रही है कि नहीं है, आगे कहीं समस्या तो नहीं है। इसके ऊपर भी सप्लाई आ रही है। एक बार इसको फिट करके चेक करते हैं ताकि पता लगे कि समस्या सॉल्व हुई या नहीं। बेस को सही तरीके से फिट करें, ऐसा नहीं एक जोर ज़बरदस्ती नहीं।
नहीं करें। ये RYB की सप्लाई आ रही है जो 180 वोल्ट बनते हैं, इसकी वजह ये तीनों कलर की ये सप्लाई है। अभी एक बार हीटर की सप्लाई चेक कर लेते हैं कितनी आ रही है। ये 3.9 वोल्ट की सप्लाई हीटर की आ रही है। चालू हो गया हमारा सेट, इसका रास्ता आ गया है। कुल मिला के रेजिस्टेंस की ही समस्या थी, इसको सही फिट कर लेते हैं एक बार। वो उसको चेक करने के लिए लगी थी, इस बार सही तरह से फिट कर लेते हैं। सोल्डर सही करें ताकि गर्म हो के ऐसा नहीं हो कि लूज हो जाए फिर वापस कोई प्रॉब्लम हो, इस बात का ध्यान रखें आप। सोल्डर सही करें और आसपास में कोई टच नहीं हुए, कहीं दूसरी जगह सोल्डिंग नहीं हुए, इस बात का भी ध्यान रखें। एक बार इसको सप्लाई देख के एक बार वापस चेक कर ले ताकि सही सोल्डर हुआ कि नहीं हुआ है। चेक ज़रूर करना है आपको। ये हीटर की सप्लाई आपको चेक करनी है, जो आपने रेजिस्टेंस लगी उसी की वजह से कोई प्रॉब्लम तो नहीं है। 4.6 वोल्ट ये हीटर की है, ये आगे रेजिस्टेंस लिखे, ये अगर थोड़ी सी ड्रॉप के लिए 1.5 की रेजिस्टेंस लगी हुई है। 1.5 ओम से एक बार सेट को फिट कर लेते हैं। ये सेट चालू हो गया है। ये आपको जैसे पिनें सब निकल रही थी वो वैसे ही आपको फिट करनी है, कोई बाकी नहीं रहे, इस बारे में ध्यान रखना। ये सप्लाई की पिन है, ये साउंड की है, दोनों लेफ्ट राइट साउंड की पिन है, स्पीकर की सप्लाई है। ये वापस की है और ये सेंसर के लिए लगी हुई है और रेड लाइट भी इसी में लगा हुआ कनेक्शन। ये वीडियो की पिन है, तो वीडियो इनपुट लेती है, उसका सेट चालू है, कंप्लीट है। कुल मिला के इसमें यही समस्या थी, हीटर की सप्लाई नहीं जा रही थी। इतने टाइम आप हमारे साथ बने रहने के लिए आप सभी का खूब खूब धन्यवाद। अगर आपने सब्सक्रिप्शन नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्रिप्शन ज़रूर करें और घंटी पे क्लिक ज़रूर करें।